बताऊंगा कि ऑनलाइन टाइपिंग कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम गूगल क्रोम खोलते हैं। गूगल क्रोम खोलते हैं, उसके बाद में यहाँ पे हम टाइपिंग टेक्स्ट लिखते हैं, टाइपिंग टेस्ट, फिर हम एंटर करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे इसको नीचे करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे लिखा हुआ टाइपिंग टेस्ट इंग्लिश, इस पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे क्लिक, फिर यहाँ से टाइपिंग करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर देखिएगा।